एक शांत पहाड़ी मंदिर के पास एक बड़ा हाथी बैठा था। लोग उसे बस एक जानवर समझते थे, पर जब बुलडोजर आए और मंदिर तोड़ने लगे, वो हाथी खड़ा हुआ। उसने अपना विशाल शरीर दीवार बनाकर बुलडोजर को रोका। धूल उड़ी, टकराव हुआ और हाथी ने बुलडोजर को पीछे धकेल दिया। गांव वाले देखते रह गए। शाम को सब लोग उस हाथी के चरणों में फूल चढ़ा रहे थे। कह रहे थे, ये सिर्फ हाथी नहीं, रक्षक है।